क्या आपको पता है कि हमारा हार्ट एक मिनट में 72 टाइम्स कार्डियक साइकिल परफॉर्म करता है। और एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट होने पे एक हार्ट बीट का प्रोडक्शन होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि एक मिनट में 72 टाइम्स हमारा हार्ट बीट हो रहा है और एक मिनट में 72 टाइम्स कार्डियक साइकिल परफॉर्म हो रही है। और एक हार्ट बीट में दो साउंड्स होते हैं, लब और डब। अब जो फर्स्ट हार्ट साउंड है लब, ये तब प्रोड्यूस होता है जब बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व का क्लोजर होता है। और सेकंड हार्ट साउंड मतलब डब, ये तब सुनाई देता है जब सेमिलुनार वाल्व्स का क्लोजर होता है। डॉक्टर्स ये साउंड सुनने के लिए स्टेथोस्कोप यूज करते हैं। नॉर्मल साउंड्स ये इंडिकेट करते हैं कि आपके वाल्व्स प्रॉपरली फंक्शन कर रहे हैं। और एबनॉर्मल साउंड ये इंडिकेट करता है कि देयर इज सर्टेन पोटेंशियल हार्ट इश्यूज। आई होप दैट्स क्लियर। थैंक यू।